तो गाइस अभी हम लोग को यही करना है। इंस्टाग्राम पे आप लोग हमें फॉलो करें, उसमें जो है हम QR कोड अपना बैंक का लगाएंगे। आप एक एक रियाल डालेंगे ना, एक एक रुपये भी डालेंगे, एक एक रियाल, एक एक दरहम, कुछ भी डालो, ये हमारा स्कॉर्पियो आ जाएगा। स्कॉर्पियो आ जाएगा। हाँ, तो हमारे राशिद भाई बोल रहे हैं पहले हम डालेंगे। हमने कहा बिल्कुल डालो, कोई तब्दीली नहीं होनी चाहिए, पैसा आना चाहिए बस।